हम तुम्हारे जूतों पर धूल है। नहीं नहीं नहीं, मैं कर लूंगा। हाँ, तुमने कहा था मेहनत करूंगा तो मैं कोच बन सकता हूँ। मैं तैयार हूँ, मैं कोचिंग कर सकता हूँ, मैं टीम एविल जैसी एक टीम बना सकता हूँ। तुम्हें लगता है मैं ऐसा करने दूंगा? मैं एक प्रोफेशनल हूँ। पर तुमने कहा था, तुमने मुझसे वादा किया था। औकात पहचानो, तुम एक भद्दे से मजाक हो मेरे दोस्त। देखो, एक बार अपने आप को देखो। मैंने 20 साल से तुम्हारी गुलामी की है, तुम ऐसा कैसे कह सकते हो? इस बात पर ध्यान से सोचो, अब तुम वो नहीं रहे। तुम महान खिलाड़ी थे, ठीक है, पर अब तुम्हारा कोई अस्तित्व नहीं। अब छोड़ो भी यार।